दोहा। बंधउ संत समान चित, हित अनहित नहीं कोई। अंजलि गत शुभ सुमन, जीमी सम सुगंध कर दोई। मैं संतों को नमस्कार करती हूँ जिनका चित्त समता से पूर्ण है, जिनका न कोई मित्र है और न शत्रु। वे तो अंजलि में रखे पुष्पों के समान है। जिस प्रकार अंजलि में रखे पुष्प दोनों हाथों को समान रूप से सुगंधित करते हैं, उसी प्रकार संत जन भी शत्रु और मित्र दोनों का ही समान रूप से कल्याण करते हैं। संत सरल चित जगत हित, जानी सुभाउ स्नेहु। बाल विनय सुनी करी कृपा, राम चरण रति देहु। संतों का हृदय सरल होता है तथा वे जगत के हितकारी होते हैं। उनके ऐसे स्वभाव और स्नेह को जानते हुए मैं उनसे विनती करती हूँ कि वे मेरी इस बाल विनय को सुनकर तथा मुझ पर कृपा करके मुझे श्री राम जी के चरणों में प्रीति दें। बहुरी बंदी खलगन खति सती भाए, जे बिनु काज दाहि नेहु बाए। परहित हानि लाभ जिनके रे, उजरे हर्ष विषाद बसेरे। अब मैं सच्चे भाव से उन दुष्ट जनों को प्रणाम करती हूँ जो बिना कारण ही अपने हितैषियों के प्रतिकूल हो जाते हैं। दूसरों के हित की हानि में ही जिन्हें लाभ मिलता है, अर्थात जो दूसरों को दुख पहुंचाकर ही सुख पाते हैं, जिनको दूसरों के उजड़ने से प्रसन्नता और बसने से पीड़ा होती है। हरिहर जस राकेश राहु से, पर अगाज भट सहस बाहु से। जे पर दोष लखहि सह साखी, पर हित ग्रह जिन के मन माखी। जो श्री हरि और महादेव जी के यश रूपी चंद्रमा के लिए राहु के समान है तथा दूसरों की बुराई करने में जो सहस्त्र बाहु के समान है, दूसरों के दोषों को देखने के लिए जिनके पास 1000 आंखें हैं तथा दूसरों के हित रूपी घी के लिए जिनका मन में घी में गिरकर प्राण देने को आतुर मक्खी के समान है, अर्थात ऐसे दुष्ट हृदयों को अपनी हानि की चिंता नहीं होती। उनका लक्ष्य तो दूसरों के कार्य बिगाड़ना होता है। तेज कृषानु रोष महिषेसा, अघ अवगुण धन धनी धनेसा। उदय केत समहित सब ही के, कुंभकर्ण सम सोवतनी के। जिनका तेज अग्नि और क्रोध यमराज के समान है, पाप और अवगुण रूपी धन में जो कुबेर के समान धनी है, जिनकी वृत्ति सभी के हित का नाश करने के लिए केतु के समान है, उनका तो कुंभकर्ण की तरह सोते रहना ही अच्छा है। पर अकाज लगी तनु परिहरि हरहि, जिमी हिम उपल कृषि दली गरहि। बंदउ खल जस शेष सरोषा, सहस बदन बर नहीं पर दोषा। जो दूसरों का काम बिगाड़ने के लिए उस प्रकार अपने शरीर तक का त्याग कर देते हैं, जिस प्रकार खेती का नाश करके ओले स्वयं भी गल जाते हैं, मैं उन्हें शेष जी की भांति 1000 फन वाले समझकर प्रणाम करती हूँ, क्योंकि दूसरों के दोषों का 1000 मुखों से वे बखान करते हैं। पुनि प्रणवउ पृथुराज समाना, पर अग सुनई सहस दस काना। बहुरि सक्र सम बिनवउ तेहि, संतत सुरानीक हित जेहि। मैं उन्हें राजा पृथु के समान जानकर पुनः प्रणाम करती हूँ, जो दूसरों के दोषों को 10,000 कानों से सुनते हैं। फिर इंद्र के समान मानकर उनकी विनय करती हूँ, जिन्हें सुरा मदिरा और सुरानी की देव सेना हितकारी मालूम देती है। भजन वज्र जेहि सदा पियारा, सहस नयन पर दोष निहारा। जिन्हें कठोर वचन रूपी वज्र सदा ही प्यारा लगता है और पराये दोषों को देखने के लिए जिनके पास 1000 आंखें हैं। दोहा। उदासीन अरिमित हित, सुनत जरहि खल रीति। जानी पानी जुग जोरी जग, बिनती करई सप्रीति। उदासीनता एवं शत्रु अथवा मित्र के हित की बात सुनते ही जल जाना, यह दुष्टों की रीति है। मैं उनमें प्रेम पूर्वक प्रार्थना करती हूँ। मैं अपनी दिसकिन निहोरा, तिन निज और न लाऊ बभोरा। बायस पली अहि अति अनुरागा, होहि निरामिष कबहु की कागा। मैंने तो अपनी ओर से विनती करती है, किंतु वे अपनी ओर से कभी नहीं चूकेंगे। कौवों के अत्यंत प्रेम पूर्वक पालने पर भी वे कभी मांस का त्याग करते हैं क्या?
बंदउ संत असज्जन चरना, दुख प्रद उभय बीच कछु बरना। बिछुरित एक प्राण हरि लेहि, मिलत एक दुख दारुण देहि। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करती हूँ। दोनों ही दुख दाता है। एक संत जन तो बिछुड़ते समय प्राण हर लेते हैं, दूसरे असज्जन मिलते समय दारुण दुख देते हैं। उपजहि एक संग जग माही, जलज जोक जिमि गुण बिलगाही। सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जलधि अगाधु। जगत में दोनों ही एक साथ पैदा होते हैं, पर कमल और जौ की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। साधु अमृत के समान और असाधु मदिरा के समान है। इन दोनों को उत्पन्न करने वाला भी जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। भल अनभल निज निज कर तूती, लहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सरि साधु, गरल अनल कलिमल सरि ब्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जे ही भाव नेक ते ही सोई। भले और बुरे सभी अपने अपने कर्मों के अनुसार यश और अपयश रूपी विभूति प्राप्त करते हैं। संसार में सभी अमृत, चंद्रमा, गंगा जी तथा साधु तथा विष, अग्नि, कर्मनाशा, कलियुग के पापों की नदी और व्याध के गुणों और अवगुणों से परिचित हैं। फिर भी जिसे जो प्रिय लगे वही अच्छा है।